वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आजकल मेरे चैनल में हेयर कट का रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर से एक हेयर कट किया जाए। और आज मैं एकदम जिनको बिल्कुल भी नहीं आता हेयर कट करने के लिए, उनके लिए मैं आज लेकर आई हूँ 0 डिग्री हेयर कट। है ना, बहुत कुछ सोचते हैं 0 डिग्री हेयर कट क्या है। तो 0 डिग्री हेयर कट किसको कहते हैं वो मैं बताने वाली हूँ, पर थोड़ा सा मैं आपको दिखाती हूँ बुक में। तो आप लोगों को ये बुक भी दिखा रही हूँ मैं, जो बहुत सारे हेयर कट दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पर एक स्ट्रेट है, एकदम सीधा कट है, जो हम लोग ना राउंड देना ना वी देना है, कुछ नहीं, ओनली स्ट्रेट कट। तो जो हम लोग एकदम ओनली स्ट्रेट मतलब एकदम सीधा जो हम लोग जो हेयर कट करते हैं ना, उसे बोलते हैं 0 डिग्री हेयर कट। तो आज मैं इनके ऊपर करके दिखाने वाली हूँ आपको 0 डिग्री हेयर कट किसे कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पूनम रेडी हेयर कट करने के लिए? हाँ। पक्का? चलिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहती हूँ हेयर कट करने के लिए क्या क्या चाहिए। वाटर स्प्रे जो आपको बालों को गीला करना है, और ये टेल्कोम जो पीछे का थोड़ा ये साइड ऐसे भी हो, या आपको जो आपको हाथ में जो जमे उस टाइप का कोम ले सकते हैं। और ये सीजर, क्योंकि इसके बिना हेयर कट नहीं होगा। क्यों? हाँ। तो सबसे पहले मेरा पूनम डार्लिंग को ये वाला ड्रेस पहनाऊंगी, उसके बाद हेयर कट करूंगी। चलिए आप ड्रेस पहन लीजिए, अपना बहुत सुंदर महंगा वाला ड्रेस। ठीक है। हेयर कट करने से पहले उनका जो बाल है मैं दिखा रही हूँ, आप हेयर देख सकते हो, बिल्कुल भी कोई शेप में नहीं है, कहीं ऊपर कहीं नीचे। और ये नीचे का पूंछ भी बन गया है। हाँ, तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल पूंछ है। तो ये पूंछ को मैं यहाँ पर काट डालूंगी एकदम से। तो ये पूनम का जो पूंछ है ना, ये पूंछ काट डालूंगी। ठीक है। ठीक है। तो मैं सबसे पहले बालों को गीला कर लेती हूँ। मतलब आज धोई नहीं ना दीदी, कल बालों को रोज धोने का, साफ करने का, क्लीन करने का ना। टाइम ही नहीं मिलता ना, पानी चला जाता है और आधा घंटा तो मिलता है दीदी। हमेशा बालों को गीला करके ही करें तो हेयर कट बहुत अच्छा आएगा। बालों को पानी से गीला करके अच्छे से कोम करना है, उसके बाद हेयर कट स्टार्ट करना है। तो हम लोग ने बालों को गीला कर लिया है, और अभी हम लोग बालों का जो अच्छे से कोम करेंगे ताकि किधर भी गांठ ना रह जाए। लग रहा है पूनम? नहीं लग रहा है? नहीं ना, बोलना मुझे। तो वैसे तो हम लोग डायरेक्ट कट कर सकते हैं, फिर चेक कर सकते हैं, बट नहीं, तो वीडियो में थोड़ा ट्विस्ट आए तो उसका बात ही अलग है। तो हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे यहाँ पर पूंछ के जैसे बनाएंगे, क्योंकि आजकल ये देखना लोगों को ज्यादा पसंद है। तो चलिए मैं यहाँ ऐसे लूंगी, फिर यहाँ तक कट करना है। तो ऐसे प्लास्टिक का एक डाडर लेंगे और हम लोग क्या करेंगे, पूंछ बनाएंगे। क्यों? पूनम कुछ बोल ही नहीं रही है। पूनम अच्छे दिखने के लिए, सुंदर होने के लिए। हाँ। तो पूनम तुम्हारी ये पूंछ देखो, ठीक है, इतना कट कर दूं? पक्का? पक्का पक्का पक्का। पूनम के ऊपर मैं बहुत सारी चीज करने वाली हूँ, क्योंकि पूनम का ब्लैक हेड्स वगैरह भी है, तो उसका वीडियो भी बनाऊंगी। तो आप लोग हर एक वीडियो मेरा मिस ना करे, देखते रहिए, बहुत मजेदार लगेगा। तो चलिए ज्यादा बकबक ना करते हुए पूनम का जो ये पूंछ है इसे हम लोग काट डालते हैं। ठीक है। तो मैं काटना स्टार्ट कर दी हूँ, जो आप देख सकते हो कट गई पूनम की। वाह जी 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 जी। अब ये जो पूंछ मैंने काटा है ना, ये पूनम को गिफ्ट में दूंगी। लो पूनम, अपने बालों को संभालो, अच्छे से तिजोरी में इसको पैक करके रख देना, और फिर बीच बीच में उसको याद करते रहना, ये मेरा बाल है। अच्छा लगे तो बुरा लगे। अच्छा लगे तो बुरा लगे, ये क्या मुझे पता होना चाहिए। ऐसे बोलना कि आप लोग आपका हेयर कट को ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, ध्यान से। तो आप लोग देख सकते हैं, सिर्फ मैं जो पूंछ बना के जो कट किया था ना,
उसका ही रिजल्ट देखिए कितना अच्छा आया है। बट वैसा नहीं चलेगा, थोड़ा बहुत जो अभी ऊपर नीचे बस उसको मैं सेट कर दूंगी, बाकी इसमें कुछ भी नहीं करना है। बहुत सुंदर सा शेप आ गया ऑलरेडी, बस थोड़ा बहुत है वो मैं मैच कर दूंगी। तो मैं सिर्फ इतना ही कट करूंगी, वो भी आप देख सकते हो। मैं ज़्यादा तामझाम नहीं करूंगी क्योंकि ऑलरेडी एक ही बार में बहुत अच्छा हेयर कट आ चुका है। इसको मैं ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करूंगी क्योंकि बहुत अच्छा हो गया है। तो एक बार इस तरीके से भी चेक कर सकते हैं आप। सीधा लाने का है आपको और फिंगर में टाइट करके पकड़ना है, जो भी छोटा बड़ा दिखे बस उसको कट कर देना। वापस आपको लाना है और दिख रहा है आपको जो भी छोटा बड़ा, बस उसी को कट करना। बहुत इजी है 0 डिग्री हेयर कट करने के लिए, कोई भी तामझाम करना जरूरी नहीं है। आप एकदम आसान तरीके से कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आप किसी के जैसे कस्टमर के ऊपर करने जा रहे हो पहली बार फर्स्ट टाइम, तो ऐसा ना करें। पहले खुद के घरों पे किसी के ऊपर, आंटी हो, बेटी हो, जो भी हो, घर में जो है अपना रिलेटिव, उनके ऊपर पहले प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं बिना ताम झाम किए हुए बहुत सुंदर सा 0 डिग्री हेयर कट हो चुके हैं, जिसे हम लोग स्ट्रेट कट भी करते हैं कहते हैं। बट हमारे जो ब्यूटिशियन लाइन है उसमें हम लोग 0 डिग्री हेयर कट करते हैं कहते हैं। और जैसे कस्टमर आते हैं तो वो नहीं बोलते ना कि 0 डिग्री हेयर कट करना, वो लोग क्या बोलते हैं, हमारे ट्रिम कर दो, ये स्ट्रेट कट कर दो, है कि नहीं। तो बहुत सुंदर से चुटकी बजा के 5 मिनट में देखिए हेयर कट हो गई, है कि नहीं। चलो घूम जाओ, हो गया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, सी यू।